सो गाइस इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा, ठीक है ना। पंप में पावर आ रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा, क्योंकि अगर हम इसको निकाल के देखेंगे सेंसर में इसका क्या फॉल्टी है। तो देखिए फ्रेंड, इसको सेंसर को निकालने के बाद आप देख सकते हैं आगे का जो क्या सिस्टम है। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये आगे का जो इसका निडल है ये कट चुका है। तो इसको आप चेक करने से पहले आप अपना पावर सप्लाई चेक करेंगे फ्रेंड। कभी भी फ्रेंड इसमें 5 वोल्ट से लेके 9 वोल्ट तक ही आएगा। आपको समझिए आपका पावर सही है, सेंसर आपका खराब है। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड, कमेंट में